रीना की कहानी। एक औरत की चुपचाप सहती हुई लड़ाई। रीना एक छोटे से गांव में रहती थी। वह बचपन से ही होशियार, समझदार और हंसमुख थी। उसकी मुस्कान इतनी प्यारी थी कि जैसे सूरज की पहली किरण हो। लेकिन किस्मत की राहों अक्सर मुस्कुराहट से ज़्यादा आंसुओं की हकदार होती है। और रीना की ज़िंदगी भी कुछ ऐसी थी। शादी के बाद नई दुनिया। रीना की शादी पास के शहर में विशाल नामक युवक से हुई। शुरू में सब अच्छा था। ससुराल वाले प्यार से बातें करते, विशाल उसे हर जगह साथ ले जाता। रीना सोचती कि बस यही उसकी खुशियाँ का घर है। लेकिन धीरे धीरे बदलने लगा माहौल, बदलता हुआ व्यवहार। कुछ महीनों बाद विशाल का स्वभाव बिगड़ने लगा। काम का तनाव, पैसों की तंगी और गलत दोस्तों के संगत ने उसे चिड़चिड़ा बना दिया। अब वह छोटी छोटी बातों पर रीना पर गुस्सा करता। कभी कभी तो खाने में नमक कम हो जाए, कभी बात ना मानने पर नाराज़गी। रीना चुप रहती, सोचती शायद मेरा ही कसूर है। लेकिन सच में कसूर उसका नहीं था। अकेलेपन और तानों घर में हर रोज ताने पड़ने लगे। किस्मत ही खराब थी जो तुम मिल गई। कुछ ठीक से नहीं आता। रीना की आंखों में आंसू भर आते। वह किसी से कुछ नहीं कहती और उसे डर था कि शिकायत करने से रिश्ते और बिगड़ जाएंगे। बस वही सब सहती रह अपने मन को समझाती रहती। उम्मीद की छोटी सी किरण। एक दिन रीना के घर के पास महिलाओं के समूह से मिलने वहाँ गई। महिलाओं भी अपने अपने संघर्ष की कहानी बताती थी। पहली बार रीना को लगा कि वह अकेली नहीं है। उसने धीरे धीरे उनके साथ काम करना सीखना शुरू किया। कढ़ाई, सिलाई और छोटे छोटे ऑर्डर भी लेने लगी। यहाँ से उसकी ज़िंदगी बदलने लगी। आत्मनिर्भरता का आगाज हुआ। रीना ने अपनी कला और मेहनत से इतना काम कमाना शुरू किया कि घर का खर्च भी संभालने लगी। विशाल की सोच भी बदलने लगी। अब उसे एहसास हुआ कि रीना कमज़ोर नहीं बल्कि बहुत ही मजबूत है। वह रीना से माफ़ी मांगने आया। रीना ने मुस्कुराते हुए कहा, रिश्ते माफ़ी से नहीं, समझ से चलते हैं। और विशाल ने पहली बार उसे समझने की कोशिश की। फिर से मुस्कुराहट। अब रीना सिर्फ अपने लिए ही नहीं, गांव की औरतों के लिए भी काम करती। वह उन्हें सिखाती कि खुद पर भरोसा करो, अपनी आवाज़ दबाओ मत। दुख सहना मजबूरी नहीं, उसे उठाना हिम्मत
उठना और हिम्मत है। रीना की मुस्कुराहट आज भी वैसी ही है, लेकिन अब वह मजबूरी की नहीं, आत्मविश्वास की मुस्कुराहट है। धन्यवाद।